Today I'm going to tell you a decision and no control statement. तो decision and control statement पहले लेंगे और next day loop control statement पढ़ाएंगे. What is a decision control statement? A program consists number of statements to be executed in a computer. It may require logical test for several possible actions will be carried out depending on the logical test are branching, selection and looping. The different conditions के execution के बाद decision होता है, वो decision control statement कहलाता है, जिसमें मुख्य है branching, selection and looping. The control statement determine the flow of control. Control statement flow of control program का बताता है. Unable to specify the order in which the various instruction in a program are to be executed by the computer. वो order ऐसा देगा जिसमें different computer program को execute किया जाता है उनके instruction को. High level procedural programming languages require three basic control statements. इसमें से तीन बेसिक कंट्रोल स्टेटमेंट है जिनकी हमें ज़रूरत पड़ती है. पहला है सीक्वेंस इंस्ट्रक्शन, दूसरा है सिलेक्शन डिसीजन इंस्ट्रक्शन और तीसरा है रेपिटेशन और लूप इंस्ट्रक्शन. अब इसमें सबसे पहले हम लोग सीक्वेंस पढ़ेंगे. सीक्वेंस इंस्ट्रक्शन क्या है? मीन्स एग्जीक्यूशन वन इंस्ट्रक्शन आफ्टर अनदर, एक इंस्ट्रक्शन के बाद दूसरे इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन होता है. In the order in which they occur in a source file, this usually default in C. If the instruction is not controlled, when the next instruction is will be executed, simply be the next in sequence. Default होता है C में कि एक के बाद एक execution होता है instruction का. Selection instruction means executing different section of a code depending on the specific condition on the value of variable. किसी एक variable की value पर depend करता है कि different section वो कैसे execute करेगा. This allow a program to take a different course of action depending on different condition. C provide three selection structure. C में तीन ऐसे structure हैं जो इसके कंडीशन पर डिपेंड करके डिफरेंट सेक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं, जिसमें इफ, इफ एंड और स्विच है और नेस्टेड इफ भी बन जाता है जब इफ के अंदर इफ रहता है. रेपिटेशन एंड लूप इंस्ट्रक्शन थर्ड हमारा है. रेपिटेशन एंड लूप इंस्ट्रक्शन जो हम बाद में पढ़ेंगे, आज केवल हम सीक्वेंस और सेलेक्शन को या ब्रांचिंग को कवर करेंगे. Repetition and loop instructions means executing the same section of code more than once. A section of a code may either be executed a fixed number of time or while some condition is true. Three loop statements are there, while, do while and for. Loop or repetition instruction जो होता है एक से ज़्यादा बार execute होता है और कुछ कंडीशन पर डिपेंड करता है जिसके बाद वो लूप से बाहर निकलता है. ये तीन तरह के हैं, वाइल, डू वाइल और फॉर. तो इस तरह से इन शॉर्ट ब्रांचिंग, सेलेक्शन एंड लूपिंग हम लोगों को डिसीजन में पढ़ना है, जिसमें ब्रांचिंग मींस है कि जंप स्टेटमेंट, सेलेक्शन मींस है कंट्रोल स्टेटमेंट जिसमें सीक्वेंस, सेलेक्शन और रेपिटेशन आता है और जिसमें सीक्वेंस सेलेक्शन में आपका इफ, इफ एल्स और स्विच आता है और रेपिटेशन में वाइल, लूप और डू वाइल आता है. तो हम लोग आज इफ, इफ एल्स और स्विच कंडीशन पढ़ेंगे. डिसीजन कंट्रोल स्टेटमेंट इन सी प्रोग्राम the decision causes a one jump to the different part of the program depending on the value of execution. Decision in C can be made severally. अब decision को different ढंग से हम कैसे decide करते हैं,
वो डिफरेंट कंडीशंस पे डिपेंड करता है, जैसे सबसे पहले है इफ स्टेटमेंट। इट इज़ यूज टू एग्जीक्यूट एन इंस्ट्रक्शन और सीक्वेंस ब्लॉक ऑफ इंस्ट्रक्शन ओनली इफ अ कंडीशन इज फुलफिल्ड इन इफ स्टेटमेंट। Expression is evaluated first and then depending on whether the value of expression is true or false. It transfers the control to a particular statement or a group of statement. If condition में दो condition होते हैं, या तो true होगी या तो false होगी, तो logical basis पर decide होता है। अगर true होगी तो true वाले branch पर जाएगी और false होगी तो false वाले branch पर जाएगी। Different form of implementation of if statement are simple if statement, if else statement and nested if else statement, else if statement. तो हमारी इतनी conditions इस if then else से बनती। if simple if करेगा, if else करेगा या nested if करेगा, if के अंदर if रहेगा और else branch रहेगा। तो इस तरह से चार तरह से इसको हम execute कर सकते हैं। तो चलिए वन बाई वन लेते हैं। पहला simple if statement, if statement. It is used to execute the statement or block of statement if the condition is true. ये तब होती है जब condition true होगी, तब if में जाएगा। इसका syntax है if condition statement, तो कोई statement होगा। If we want to execute more than one statement, specify the block of statement within the curly bracket. The syntax of the block of statement is in if is if condition, a block of a statement means है कि एक से ज़्यादा जब statement होंगे तो उसको हम curly bracket में रखेंगे। Example है, write a program to calculate the net salary of employee. The tax of 15% is levied on his gross salary. If it exceeds then rupees 10,000 per month. अगर 10,000 से ऊपर उसकी salary हो जाती है तो उसको 15% tax देना पड़ता है अपनी ग्रॉस सैलरी पे। तो उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो सबसे पहले इसमें वेरिएबल डिफाइन करेंगे, ग्रॉस सैलरी एंड नेट सैलरी, और उन दोनों को इनिशियलाइज कर देंगे जीरो से। फिर प्रिंट एफ करेंगे, एंटर ग्रॉस सैलरी ऑफ एन एम्प्लॉय, एम्प्लॉय की गैस सैलरी ग्रॉस सैलरी को एंटर करिए, जिसके लिए हम देंगे स्कैन एफ, परसेंट एफ, एम्परसेंट ग्रॉस सैलरी, जैसा कि हमने बताया था कि न्यूमरिक वेरिएबल के आगे एम्परसेंट लगाते हैं। इफ ग्रॉस सैलरी लेस देन 10,000, तब तो ग्रॉस सैलरी के बराबर ही नेट सैलरी होगी। अगर ग्रॉस सैलरी ग्रेटर देन 10,000 है तो इस पर 15% डिस्काउंट टैक्स लगेगा। तो नेट सैलरी इक्वल्स टू हो जाएगी ग्रॉस सैलरी माइनस टैक्स इनटू ग्रॉस सैलरी। जितने ग्रॉस सैलरी पर टैक्स लगेगा वो डिडक्ट हो जाएगा ग्रॉस सैलरी में, तब आपकी नेट सैलरी कैलकुलेट होगी। सो प्रिंट एफ / एन नेट सैलरी इज रुपीज परसेंट 0.25। 0.25 मीन्स आएगी कि आपकी डेसिमल डिजिट 2 प्लेस तक आएगी, कॉमा नेट सैलरी। तो फ्लोटिंग पॉइंट में आपको अगर आप 0.2 डिफाइन कर देते हैं या 20s डिफाइन कर देते हैं स्ट्रिंग में, तो वो आपका प्रिंट करता है। यहाँ पे फ्लोट है इसलिए 0.2f डिफाइन किया, तो 2 डेसिमल प्लेस तक आपकी सैलरी वो प्रिंट कर देगा। इफ एल्स स्टेटमेंट, व्हेन डिफरेंट सीक्वेंस ऑफ इंस्ट्रक्शन इज टू बी एग्जीक्यूटेड डिपेंडिंग ऑन द लॉजिकल वैल्यू ट्रू और फॉल्स टू द कंडीशन फॉल्स टू एग्जीक्यूटेड टू द कंडीशन इवेल्युएटेड। कंडीशन को इवेल्युएट करने के ट्रू और फॉल्स पे डिपेंड करता है लॉजिकल वैल्यू पे। तो आप आगे बढ़ेंगे, प्रोग्राम टू प्रिंट वेदर नंबर इज इवन और ऑड। अब हमको चेक करना है कि नंबर जो हम इनपुट कर रहे होंगे वो इवन है कि ऑड है। तो सबसे पहले नंबर के लिए हम वैल्यू को डिफाइन कर देंगे, वेरिएबल को डिफाइन कर देंगे, फिर एंटर नंबर प्रॉम्प्ट देंगे, स्कैन करेंगे नंबर को, फिर नंबर को एक्स मोड 2 कर देंगे। परसेंट से मोड निकलता है तो एक्स मोड 2 करने पर अगर वैल्यू 0 होती है तब तो नंबर इवन होगा, अदरवाइज नंबर ऑड होगा, जिसको हम प्रिंट कर देंगे। नेक्स्ट है नेस्टेड इफ एल्स इफ स्टेटमेंट। नेस्टेड इफ एल्स इफ स्टेटमेंट क्या है? इफ एल्स कंस्ट्रक्ट it is written within either the body of the
if statement or the body of an else statement, the syntax is as follow. अब आपका if और else जब हो गया तो nested if में क्या करेंगे हम, एक if condition लिखेंगे, उसके अंदर दूसरी if condition और उसकी else condition लिखेंगे, फिर उस if को बंद कर देंगे और else पहले वाले if का else लगाएंगे और उसकी condition को लगाएंगे, तो आपका नेक्स्ट कंडीशन बन जाएगा एल्स का. इसके बाद स्टेटमेंट फोर ब्लॉक प्रोग्राम टू कैलकुलेट द एयर ट्रैफिक. अब यहाँ पर ब्लॉक स्टेटमेंट बन गया, तब यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे एयर टिकट को. एयर टिकट का प्रोग्राम बनाया जिसको नेस्टेड इफ में डिस्प्ले करेंगे, जिसके लिए हम लोग ने पहले एज लिया और फेयर लिया. अगर एज बच्चे की है तो फेयर डिफरेंट होगा, बड़े की है तो डिफरेंट होगा, और सीनियर सिटीजन की है तो डिफरेंट होगा. तो हमने मेन बनाया, इसमें एक वेरिएबल एज लिया, फिर फ्लोट फेयर लिया, फेयर कितना है छोटे बड़े के हिसाब से, एंटर द एज ऑफ द पैसेंजर एंड स्कैन ऑफ प्रिंट ऑफ स्कैन ऑफ किया, एज को एंटर किया, फिर एंटर द एयर टिकट फेयर, अब फेयर कितना है वो लिया, जिसको फ्लोटिंग पॉइंट लेंगे क्योंकि पैसे में भी हो सकता है फेयर, और फेयर को लेकर के उसकी एज चेक की. अगर चेक करने पे एज 14 से कम है तो फेयर में 50% फेयर हो जाएगा, जितना फेयर है उसका 50% हो जाएगा डिडक्ट होकर. एल्स क्या होगा, इफ एज इज लेस देन 50 है तो फेयर में से 0.1% फेयर डिडक्ट होगा, और अगर सीनियर सिटीजन है तो 0.2% फेयर डिडक्ट होगा. और ये देखिए यहाँ पे दे रहा है ना 0.2% फेयर डिडक्ट होगा. देन एयर टिकट फेयर टू बी चेंज आफ्टर डिस्काउंट इज, अब जो आया उसको हम प्रिंट कर देंगे फेयर को, तो 2 decimal place तक वो फेयर को प्रिंट करेगा. इस तरह से हम नेस्टेड इफ बना सकते हैं. अब आया हमारा स्विच स्टेटमेंट. जब कंडीशन बहुत ज़्यादा होती है, 3-4 से भी ज़्यादा होती है, तो हम उसको नेस्टेड इफ लगाते हैं, नेस्टेड इफ स्विच कंडीशन लगाते हैं. स्विच कंडीशन, व्हेन चेकिंग ऑफ कंडीशंस आर मेनी देन वी यूज स्विच स्टेटमेंट. इट क्रिएट्स द सेवरल ब्रांचेस ऑफ अ मल्टीपल अल्टरनेटिव सेक्शन ऑफ द कोड डिपेंडिंग अपॉन द वैल्यू ऑफ सिंगल वेरिएबल. एक किसी वेरिएबल के लिए जब ढेर सारी ब्रांचेस क्रिएट करनी होती तो हम स्विच स्टेटमेंट लेते हैं. अब स्विच स्टेटमेंट में सिंटैक्स क्या होता है, स्विच में एक्सप्रेशन लेंगे, अगर एक्सप्रेशन के चॉइस जो होती है वैल्यू 1 होती है तो ब्लॉक 1 में आएंगे, 2 होगी तो 2 में आएंगे, 3 होगी तो 3 में आएंगे, और कोई कंडीशन नहीं होगी तो वो डिफ़ॉल्ट में आएगा, डिफ़ॉल्ट ब्लॉक पे इंस्ट्रक्शन पे प्रिंट करके कि ये वैलिड है कि नहीं है या चॉइस नॉट फाउंड, इस तरह से कुछ स्टेटमेंट दे के ब्रेक कर देंगे. तो इसको लूप को ख़त्म करने के लिए, हमको इसमें एंड करने के लिए ब्रेक स्टेटमेंट देना पड़ता है. राइट अ प्रोग्राम विच कैलकुलेट फॉलोइंग स्क्वायर ऑफ द नंबर इन केस 1, स्क्वायर ऑफ द रूट नंबर इन 2 or 4 केस, क्यूब ऑफ द नंबर इन केस 3, एंड अदरवाइज प्रिंट नंबर एज इट इज इन डिफॉल्ट. अगर कुछ भी नहीं आ रहा है समझ में तो वो डिफॉल्ट में उसको प्रिंट कर दें. तो सबसे पहले इसके लिए हम लोग को मेन बनाएंगे, इंक्लूड स्टूडियो अटैच करेंगे, इंट लेके चॉइस और एन लेंगे, एन फॉर नंबर एंड चॉइस फॉर सेलेक्शन ऑफ कंडीशन. तो प्रिंट एंटर एनी नंबर करेंगे, परसेंट डी एंड परसेंट एन करेंगे. अब हमने एक लूप बनाया जिसके अंदर, अब हमने कंडीशंस बनाई जिसके अंदर हम स्क्वायर प्रिंट स्क्वायर रूट और क्यूब ऑफ द नंबर एंड प्रिंट नंबर एज इट इज इन डिफॉल्ट. अगर कोई कंडीशन नहीं मिलती तो डिफॉल्ट में वो नंबर को ऐसे ही प्रिंट कर दे. अब हम चॉइस को एंटर कराएंगे, स्कैन अप परसेंट चॉइस. अब चॉइस हमारी 1, 2, 3, 4 है, 4 इज फॉर डिफॉल्ट, 1, 2, 3, 4, 5 कर दिए, 2 और 4 में, 2 और 4 में 2 हो या 4 हो तो स्क्वायर रूट करे, और नहीं तो डिफॉल्ट में चला जाए.
एंटर एनी चॉइस, अब कोई चॉइस हम एंटर करते हैं, स्विच में उस चॉइस को कंपेयर करते हैं, एक्सप्रेशन को फाइंड आउट करते हैं, और अगर चॉइस वन है तो स्क्वायर रूट प्रिंट कर देगा, स्क्वायर रूट के लिए हम स्क्वायर कर देगा, स्क्वायर करने के लिए एन इंटू एन करेंगे और ब्रेक कर देंगे, या केस कंडीशन टू या फोर होगी तो स्क्वायर रूट निकालेंगे, जिसके लिए हमें स्क्वायर रूट डॉट एन लिखना पड़ेगा, और उसके लिए हमें हेडर फाइल इंक्लूड करनी पड़ेगी जिसका नाम है इंक्लूड मैथ डॉट एच। स्क्वायर रूट हमारा मैथ में से मिलेगा तो उसको डाल करके हम स्क्वायर रूट को कैलकुलेट कर देंगे। अब इसको ब्रेक करेंगे, प्रिंट एफ क्यूब ऑफ द नंबर, अदरवाइज अगर ऑप्शन थ्री है तो नम क्यूब को प्रिंट करेंगे, और अगर डिफॉल्ट है तो यहाँ पर डिफॉल्ट करके ब्रेक लगा देंगे। तो यहाँ पर ये कंडीशन ब्रेक हो जाएगी, अगर कोई चॉइस फोर में से नहीं देती है, चॉइस फोर नहीं होती है, फिफ्थ हो जाती है, दैट मीन्स है कि इट इज़ अ डिफॉल्ट कंडीशन एंड इट विल गोज टू द डिफॉल्ट सेक्शन एंड देयर इट विल प्रिंट द नंबर एंड प्रेस द ब्रेक, और स्विच कंडीशन में से वो बाहर आ जाएगा। सो दिस इज ऑल टूडे व्यूअर, इफ यू लाइक इट प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल रतन अग्रवाल आईटी इन्फॉर्मर टू गेट मोर सी वीडियो रिगार्डिंग टू द सी ट्यूटोरियल, and share my video if you like to your friends, and follow my all social media link, join my telegram channel Tech Ratan. Thank you. अगर आपकी कोई क्यूरी हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, और अगर कोई फर्दर वीडियो किसी टॉपिक पे चाहते हैं, आपका प्रोजेक्ट हो कोई जिसको सॉल्व करना हो, तो आप हमसे क्यूरी कर सकते हैं। थैंक यू।